Good morning to everyone. This is the sum we will do now. One Madras head office has a branch at Behrampur to which goods are invoiced at cost plus 20%. Goods are invoiced at cost plus 20%. So cost plus 20% profit. So the invoice price they have given cost plus 20% profit from the following particulars. Prepare the branch account in the books of head office books. The goods sent to branch at invoice price. Goods sent to branches at invoice price. It is cost plus profit. Then total sales are there. Cash sales are there. Cash received from debtor is there. Branch debtor at the beginning is there. Branch stock at commencement. This is opening stock, opening asset, and opening debtor is also given. And then branch stock at close of the period at invoice price. Closing stock also is given, but we can see that debtor only at the beginning, debtors at commencement of the year, debtor at beginning of the year is given, opening debtor is given, but closing debtor is not given. So hame to closing debtor bhi chahiye branch account mein. So we will have to find out closing debtor. Uske liye we will have to prepare the branch debtors account also, along with branch accounts in the books of head office. Head office ka naam kya hai? In the books of Madras head office. What is the name of the branch? Behrampur branch. पहले ये अकाउंट बनाएंगे, बेरमपुर ब्रांच अकाउंट. सो वी विल प्रिपेयर दिस अकाउंट. वी विल एडजस्ट द अमाउंट कॉलम. सो पर्टिकुलर्स रुपीस, पर्टिकुलर्स रुपीस, एंड देन वी विल कॉपी दिस. Because we want one more account, that is branch debtors account. So now what is given? Sabse pehle two balance brought down. Balance brought down mein hum assets likhte, opening assets likhte hai. So now I think you all are familiar to balance brought down, matlab it is opening assets. So here what we have branch debtors, branch debtors are there 24,000. Then we have branch stock is at invoice price. How much is the amount? 7680. So yahan pe by balance brought down, jab pe hum liabilities ka opening likhte hain, wahan pe ek aur cheez aata hai, that is stock reserve. Stock reserve mein we will show the profit load on opening stock, load on opening stock. So uske liye we will go to the working note. We will go to the working note and cost plus profit is equal to invoice price or selling price. Invoice price bolo, selling price bolo, ek hi baat hai. Yahan pe they say that यहाँ पे profit 20% है, cost plus 20%. मतलब अगर cost 100 है और profit 20 है, तो हमारा invoice price है 120.
हमारा इनवॉइस प्राइस कितना है 120, तो यहाँ पे मुझे लोड चाहिए. क्या चाहिए? लोड मतलब मुझे ये प्रॉफिट चाहिए. लोड मीन्स प्रॉफिट कितना है ये फाइंड आउट करना है. एंड वी नो व्हाट इज द इनवॉइस प्राइस. व्हाट वी नो कि स्टॉक का इनवॉइस प्राइस क्या है, ओपनिंग स्टॉक का 7680. तो जस्ट डू द क्रॉस मल्टीप्लाई 7680 इंटू 20 डिवाइड बाई 120. वी विल गेट द लोड ऑन द ओपनिंग स्टॉक, वी विल गेट द प्रॉफिट ऑन द ओपनिंग स्टॉक. तो हमें यहाँ पे क्या बोला है, हमें यहाँ पे बोला गया है टू फाइंड आउट द लोड 7680 इंटू 20 डिवाइड बाई 120. वी गेट 1280, करेक्ट. सो यहाँ पे लोड क्या है 1280. जो ये जो 7680 का ओपनिंग स्टॉक है उसमें प्रॉफिट इन्वॉल्व कितना है 1280. सो इसके बाद व्हाट इज गिवन, इसके बाद टू गुड्स सेंट टू ब्रांच, दिस इज ऑल्सो इनवॉइस प्राइस. अमाउंट इज 211,872. इसके ऑपोजिट साइड में बाई गुड्स सेंट टू ब्रांच हमें क्या दिखाना पड़ेगा, लोड ऑन गुड्स सेंट टू ब्रांच. लोड कैलकुलेट करना है सेंट टू ब्रांच, हमें लोड कैलकुलेट करना है इसमें प्रॉफिट. सो इन ब्रैकेट वी कैन राइट दिस इज आई पी फॉर आवर अंडरस्टैंडिंग इनवॉइस प्राइस. सो यहाँ पे लेट अस अगेन कैलकुलेट, लेट अस अगेन कैलकुलेट द लोड. 100 प्लस 20 इज इक्वल टू 120. यहाँ पे हमें ये 20 तो नहीं मालूम लोड कितना है, बट हमें ये पता है कि इनवॉइस प्राइस इज 211872. सो 211872 इंटू 20 डिवाइड बाई 120 करो, हाउ मच यू गेटिंग द लोड ऑन द गुड्स सेंट टू ब्रांच. वी आर गेटिंग 35,312. वी आर गेटिंग 35,312 मतलब ये जो 211,872 है उसमें प्रॉफिट कितना है. मतलब हेड ऑफिस ने ट्रांसफर करते वक्त नॉर्मली हेड ऑफिस को कॉस्ट में ट्रांसफर करना चाहिए, बट ये सिचुएशन में हेड ऑफिस ने जैसे वो आउटसाइडर्स को सेल करता है वैसे ही उसने ब्रांच को भी प्रॉफिट में सेल किया. तो प्रॉफिट इन्वॉल्व इज 35,312. So, वो हम ऑपोजिट साइड में लिखते हैं. फिर इसके बाद वी हैव टोटल सेल एंड वी हैव कैश सेल्स एंड कैश रिसीव फ्रॉम ब्रांच डेटर. तो बाई कैश बैंक यहाँ पे हमें दो चीज चाहिए, एक तो हमें चाहिए कैश सेल्स कितना है, एक तो हमें चाहिए कैश सेल्स और दूसरा चाहिए कलेक्शन फ्रॉम डेटर्स. Collection from debtors. So how much is this amount? Cash sales is 110,400 and cash received from debtor is 88,000. एक और चीज हमें यहाँ पे चाहिए, हम debtor account भी prepare कर रहे हैं. तो two balance brought down debtors का कितना है 24,000. और यहाँ पे डेटर से पैसा मिला तो क्या हो जाएगा, डेटर से पैसा मिला तो डेटर कम हो जाएगा.
कितना पैसा मिला? 88,000। और एक और चीज यहाँ पे हम लिखेंगे, टू डेटर कैसे इंक्रीज होता है? क्रेडिट सेल्स से। और क्रेडिट सेल इज व्हाट? टोटल सेल्स, टोटल सेल्स 2,06,400 माइनस कैश सेल्स। समझ में आया व्हाट इज क्रेडिट सेल? आई मीन व्हाट इज क्रेडिट सेल? क्रेडिट सेल इज इक्वल टू टोटल सेल्स माइनस कैश सेल्स। और क्रेडिट सेल्स से क्या होता है? डेटर इंक्रीज होता है। तो 2,06,400 माइनस 1,10,400, हाउ मच इज द क्रेडिट सेल? हाउ मच इज द क्रेडिट सेल? टेल मी हाउ मच इज द क्रेडिट सेल? How much is the credit sale? Credit sale is minus करो 96,000. So we will get credit sale is 96,000. And तुम लोग को ये पता है credit sale से debtor increase होता है, तो हम debtor मतलब debit balance asset. तो increase होगा तो debit, कम होगा जब collection होता है debtor से, तो debtor कम होता है, that will come in the opposite side, that is the credit side. Debtor is asset, asset मतलब debit balance. Debtor increase होगा तो debit, debtor कम होगा तो credit. जब debtor से पैसा मिलता है तो debtor कम होता है तो credit में लिखा. Then what we have, इतना ही question में दिया है. इसके बाद we have by balance carried down. यहाँ पे हमें स्टॉक दिया है, क्लोजिंग स्टॉक कौन से प्राइस में? इनवॉइस प्राइस में. सो दिस इज व्हाट ब्रांच स्टॉक और क्लोजिंग स्टॉक. हाउ मच इज द अमाउंट? 13,440. और यहाँ पे एक और चीज आना चाहिए, दैट इज ब्रांच डेटर्स. यहाँ पे ब्रांच डेटर्स भी आना चाहिए. तो ब्रांच डेटर्स के लिए जो डेटर्स अकाउंट बनाया है उसको क्लोज करो, उसमें हमें आ जाएगा बाई बैलेंस कैरी डाउन, दैट इज द अमाउंट ऑफ डेटर्स. वी विल गेट 24,000 प्लस 96,000 विच इज इक्वल टू 1,20,000 एंड माइनस करो, यू विल गेट द क्लोजिंग डेटर विच इज 32,000. वेरी गुड. सो 32,000 आया, तो यहाँ पे लिखेंगे 32,000. अभी इधर व्हाट वी विल डू, इधर भी टू बैलेंस कैरीड डाउन, टू बैलेंस कैरीड डाउन. यहाँ पे हमें एक चीज निकालना है, बिकॉज देखो ये क्लोजिंग स्टॉक में इनवॉइस प्राइस है, जब भी इनवॉइस प्राइस रहता है तो हम क्या निकालते हैं? स्टॉक रिजर्व निकालते हैं. लोड ऑन क्लोजिंग स्टॉक, लोड ऑन क्लोजिंग स्टॉक. तो उसके लिए व्हाट वी विल डू, विल गो टू द वर्किंग नोट. वी विल गो टू द वर्किंग नोट अगेन. 100 प्लस 20 इज इक्वल टू 120. तो हमें पता है कि क्लोजिंग स्टॉक का सेलिंग प्राइस, क्लोजिंग स्टॉक जो प्रॉफिट के साथ इंक्लूडेड है वो है 13,440. तो क्रॉस मल्टीप्लाई करो, क्रॉस मल्टीप्लाई करो, यू विल गेट द लोड. लोड क्या है? 13,440 इंटू 20 डिवाइड बाई 120. हाउ मच यू आर गेटिंग? यू आर गेटिंग 2,240. सो यहाँ पे लिखेंगे जो हमारा लोड है, इट इज 2,240. लोड इज 2,240. नाउ एवरीथिंग डन. इसको बंद करो, क्लोज दिस अकाउंट, क्लोज दिस अकाउंट. सी हाउ मच यू आर गेटिंग? 2,80,432. See whether you are getting this 2,80,432.
total of the credit side. Total of the credit side, we will get this amount. अब यहाँ पे जो बंद करेंगे तो हमें मिलेगा टू प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट. दिस विल बी द बैलेंसिंग फिगर. कितना है बैलेंसिंग फिगर? हाउ मच इज द बैलेंसिंग फिगर? सी व्हाट इज द बैलेंसिंग फिगर? क्लोज इट. बैलेंसिंग फिगर कितना आ रहा है? 34,640. सो विद दिस वी फाउंड द प्रॉफिट, वी फाउंड द नेट प्रॉफिट. विद दिस दिस सम इज डन. विद दिस दिस सम इज डन. सो नाउ वी विल डू द नेक्स्ट सम. मंदार केमिकल्स लिमिटेड हैज अ ब्रांच एट पटना. सो मंदार केमिकल लिमिटेड के पास ब्रांच है पटना में. एंड गुड्स आर इनवॉइस टू द ब्रांच एट कॉस्ट प्लस 30%. सो इनवॉइस प्राइस क्या है? कॉस्ट प्लस 30% फ्रॉम द फॉलोइंग डिटेल्स प्रिपेयर ब्रांच अकाउंट. तो यहाँ पे हमें ओपनिंग स्टॉक दिया है. ये ओपनिंग स्टॉक में लोड रहेगा जो हमें कैलकुलेट करना है. फिर यहाँ पे डेटर्स ओपनिंग दिया है, कैश इन हैंड ओपनिंग दिया है, गुड्स सेंट टू पटना ब्रांच, गुड्स सेंट टू पटना ब्रांच. ये हमें क्या दिया है? गुड्स सेंट टू पटना ब्रांच इज ऑल्सो देयर. इसमें भी लोड रहेगा. चेक सेंड टू ब्रांच, दीज आर ऑल द एक्सपेंसेस विच द ब्रांच हैज इनकर्ड. सॉरी आई नॉट द ब्रांच हैज इनकर्ड, हेड ऑफिस हैज सेंड टू द ब्रांच. चेक सेंड टू द ब्रांच किसने सेंड किया? हेड ऑफिस ने सेंड किया चेक ब्रांच को. किन चीजों के लिए? एक्सपेंसेस के लिए. तो यहाँ पे सैलरी के लिए पे किया, रेंट के लिए पे किया, फिर फर्नीचर के लिए पे किया. फर्नीचर खरीदने के लिए भी 10,000 पे किया. समझ में आ रहा है? चेक ब्रांच ने सेंड किया, चेक हेड ऑफिस ने सेंड किया ब्रांच को. हेड ऑफिस ने चेक भेजा ब्रांच को टू पे ऑल दिस एक्सपेंसेस, सैलरी, रेंट एंड फर्नीचर. फर्नीचर भी खरीदा है 10,000 का. तो इतना चेक बैंक ने, हेड ऑफिस ने ब्रांच को सेंड किया. नाउ कम टू द अनदर साइड, गुड्स रिटर्न्ड टू एचओ. तो ये भी इनवॉइस प्राइस में रहेगा, इसका भी लोड कैलकुलेट करना है. गुड्स रिटर्न्ड टू ब्रांच, अभी ब्रांच डेटर्स टू ब्रांच, गुड्स रिटर्न बाई ब्रांच डेटर्स टू ब्रांच. ये क्या हुआ? ब्रांच को रिटर्न हुआ ये गुड्स. तो ये इस पे तो ये तो डेटर अकाउंट में आना चाहिए. गुड्स रिटर्न, देखो दो तरह का रिटर्न है. एक रिटर्न जो हेड ऑफिस को रिटर्न किया, और दूसरा ब्रांच के कस्टमर ने ब्रांच को रिटर्न किया. तो देयर इज डिफरेंस. जब हेड ऑफिस को रिटर्न करेंगे तो ब्रांच अकाउंट में आएगा, बट जब ब्रांच का कस्टमर ब्रांच को रिटर्न करेगा तो ये तो मेमोरेंडम अकाउंट एंड डेटर्स अकाउंट में आएगा. तो यहाँ पे टोटल सेल्स ऑफ ब्रांच है, कैश सेल्स है, एक्सपेंसेस पेड बाय ब्रांच, ब्रांच ने एक्सपेंसेस पे किया. तो ये जो है ये मेमोरेंडम में आता है, बट इट विल नॉट कम इन द ब्रांच अकाउंट. देन कलेक्शन फ्रॉम डेटर्स, ये हमें रेमिटेंस करना रहेगा. क्लोजिंग स्टॉक इसमें लोड रहेगा. कैश बैलेंस, बट देखो डेटर का बैलेंस नहीं दिया, डेटर का बैलेंस नहीं दिया. तो व्हाट वी विल हैव टू प्रिपेयर? डेटर का बैलेंस नहीं दिया, सो वी विल हैव टू प्रिपेयर the we will have to prepare the debtors account, correct? So let us start this sum. And one more thing, yahan pe they have
सी ये वियर वी विल ऑल्सो प्रिपेयर रेमिटेंस क्लियरली नहीं दिया तो हम रेमिटेंस के लिए भी एक अकाउंट प्रिपेयर करेंगे. सो हियर हम क्या करेंगे इन द बुक्स ऑफ मंदार केमिकल लिमिटेड इन द बुक्स ऑफ मंदार केमिकल केमिकल्स लिमिटेड वी विल हैव टू प्रिपेयर पटना ब्रांच पटना ब्रांच अकाउंट यस यस रेमिटेंस में वो दो डेट विल कम इन द रेमिटेंस वॉट विल कम कलेक्शन कैश सेल्स एंड कलेक्शन फ्रॉम डेटर्स विल कम सो पर्टिक्यूलर्स Particulars and then particulars rupees. इसके बाद here we will prepare branch debtors account and then we have branch cash account. ब्रांच कैश अकाउंट कैश बैंक अकाउंट बोलो कैश अकाउंट बोलो ये क्यों देखो नॉर्मली हम क्या करते हैं नॉर्मली हम कैश सेल्स और कलेक्शन फ्रॉम डेटर्स को रेमिटेंस में बताते हैं लेकिन यहाँ पे ब्रांच ने खुद से भी कोई खर्चा किया है पर ब्रांच के पास इसके लिए पैसा किधर है एक्सपेंसेस पेड बाय ब्रांच के लिए ब्रांच को जो चेक मिला है वो सब सैलरी के लिए है रेंट के लिए है बट वो कितना है 3000 एंड 2000 बट ब्रांच ने एक्सपेंस कितना पे किया है ब्रांच ने एक्सपेंस कितना पे किया है 23000 तो ये एक्सपेंस पे करने के लिए ब्रांच ने कैश सेल्स और कलेक्शन फ्रॉम डेटर में से पैसा यूज किया होगा समझ में आ रहा है ये पूरा का पूरा हम हेड ऑफिस को रेमिट नहीं कर सकते बिकॉज इसमें से 23000 तो यूज हुआ है इसमें से 23000 तो यूज हुआ है सो देयरफॉर हमें क्या करना पड़ेगा हमें ब्रांच कैश अकाउंट प्रिपेयर करना पड़ेगा यहाँ पे सो लेट अस सी हियर दिस वन सेम वन आई विल Here हम क्या करेंगे लेट अस स्टार्ट दिस सम सो सबसे पहले टू बैलेंस ब्रॉट डाउन तो यहाँ पे असेट्स आता है हमारे पास स्टॉक है हमारे पास डेटर्स है और हमारे पास कैश है तो हमारे पास कितना अमाउंट है This is 26,000, this is 50,000 and this is 250. तो ये दोनों assets का यहाँ पे भी आना चाहिए क्योंकि हम debtor account prepare कर रहे टू बैलेंस brought down 50,000 and cash bank में भी दिखाना पड़ेगा टू बैलेंस brought down 250. Now हमें यहाँ पे दिखाना पड़ेगा बाई बैलेंस ब्रॉट डाउन दिस इज लाइबिलिटी यहाँ पे हमें दिखाना है स्टॉक रिजर्व विच इज लोड ऑन ओपनिंग स्टॉक सो लोड ऑन ओपनिंग स्टॉक के लिए वी विल गो टू द वर्किंग नोट वी विल गो टू द वर्किंग नोट एंड वर्किंग नोट में हम क्या करेंगे
कितना है कॉस्ट प्लस प्रॉफिट, कॉस्ट प्लस प्रॉफिट इज इक्वल टू इनवॉइस प्राइस, इज इक्वल टू इनवॉइस प्राइस, करेक्ट, इज इक्वल टू इनवॉइस प्राइस। तो यहाँ पे बोलते हैं कॉस्ट प्लस 30% का प्रॉफिट हम 130 में सेल करते हैं, ब्रांच सेल, ब्रांच को सेल करता है हेड ऑफिस। तो यहाँ पे हमें ये पता है कि ये 26,000 है, तो ये लोड कितना रहेगा, क्रॉस मल्टीप्लाई करो। सो क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे 26,000 इंटू 30 डिवाइड बाई 130, हमें आता है 6,000। तो यहाँ पे लोड हम लिख सकते हैं, स्टॉक रिजर्व है 6,000, क्रॉस मल्टीप्लाई किया, वी गॉट द आंसर 6,000। नाउ व्हाट वी हैव, नाउ वी हैव गुड्स सेंट टू ब्रांच, तो यहाँ लिखेंगे टू गुड्स सेंट टू ब्रांच, ये भी इनवॉइस प्राइस में है, गुड्स सेंट टू ब्रांच इज ऑल्सो इनवॉइस प्राइस। सो 130,000, सो 130,000 इसमें भी हमें कैलकुलेट करना है, तो यहाँ पे लिखा उसका भी ऑपोजिट इफेक्ट दे देते हैं, बाय गुड्स सेंट टू ब्रांच, सेंट टू ब्रांच लोड, हमें क्या चाहिए, वी वांट द लोड, जो मैं ऐसे लिख रही हूँ सिर्फ लोड लिख रही हूँ, लोड ऑन गुड्स सेंट टू ब्रांच पूरा नहीं लिख रही हूँ। 100 प्लस 30 इज इक्वल टू 130, इसका अमाउंट कितना है 130,000। सो क्रॉस मल्टीप्लाई करो, क्रॉस मल्टीप्लाई करो, हाउ मच यू आर गेटिंग द लोड प्रॉफिट। सो क्रॉस मल्टीप्लाई कैसे करते हैं, 130,000 इंटू 30 डिवाइड बाई 130, सो यहाँ पे भी हमें आएगा 30,000। सो यहाँ पे वी विल राइट द लोड इज 30,000। फिर इसके बाद व्हाट इज गिवन, इसके बाद कुछ एक्सपेंसेस दिया है, तो ये है टू कैश बैंक अकाउंट, ये किस चीज के लिए है, सैलरी के लिए है, रेंट के लिए है और फर्नीचर के लिए है। तो हाउ मच इज द अमाउंट गिवन, रेंट एंड फर्नीचर, सो वी विल राइट, सो यहाँ पे वी विल राइट सैलरी के लिए 3,000, रेंट के लिए 2,000, फर्नीचर के लिए 10,000, पूरा मिला के कितना होता है, पूरा मिला के 15,000 होता है। तो टू हेड ऑफिस, ना ये हेड ऑफिस ने पैसा सेंड किया है, हेड ऑफिस ने पैसा सेंड किया है, तो यहाँ पे इधर लिख सकते टू एक्सपेंसेस के लिए ब्रैकेट में सेंट बाई हेड ऑफिस कितना अमाउंट है, 15,000 है। और ये 15,000 हम खर्चा भी करेंगे, किस चीजों में खर्चा करेंगे, हम खर्चा करेंगे सैलरी में, बाय रेंट में और बाय फर्नीचर खरीदने में। तो ये जो पैसा भेजा है हेड ऑफिस ने, ये हमने वैसे ही यूज किया है, जैसे मिला वैसे हमने यूज किया, समझ में आया। ये पैसा हेड ऑफिस ने पहले तो हमें दिया, फिर हमने उससे खर्चा पे किया, फिर रिसीट हुआ, पे हुआ। डेबिट साइड ऑफ कैश बैंक इज रिसीट साइड, वहां पे पैसा मिलता है, एंड क्रेडिट साइड इज पेमेंट साइड, हमने पे कर दिया। इसके बाद हमें क्या हुआ, हमने गुड्स रिटर्न किया, गुड्स रिटर्न किया, तो बाई गुड्स सेंड टू ब्रांच, बाई गुड्स सेंड टू ब्रांच इधर लिखेंगे, ये क्या है, रिटर्न है, दिस इज रिटर्न, सो गुड्स सेंड टू ब्रांच रिटर्न, सो कितना रिटर्न है, 6,500। तो इसका ऑपोजिट साइड में अगेन गुड्स सेंड टू ब्रांच, गुड्स सेंड टू ब्रांच, गुड्स सेंड टू ब्रांच
और हम इधर लिखेंगे लोड, हमें इसका लोड चाहिए, तो वर्किंग नोट में जाओ, वर्किंग नोट में जाओ, लोड कितना है देखो, 100 प्लस 30 इज इक्वल टू 130, तो लोड कितना है ये तो मालूम नहीं, लेकिन दिस इज 6500, डू द क्रॉस मल्टीप्लाई, 6500 इंटू 30 डिवाइड बाई 130, हाउ मच वी आर गेटिंग, हाउ मच वी आर गेटिंग, क्रॉस मल्टीप्लाई करो, हाउ मच वी आर गेटिंग, क्रॉस मल्टीप्लाई, वी आर गेटिंग 1500, करेक्ट, वी आर गेटिंग 1500, सो यहाँ पे हमने लिखा दिस इज 1500, दिस इज 1500, डन। इसके बाद वी हैव गुड्स रिटर्न बाय रिटर्न टू हेड ऑफिस हो गया, अभी गुड्स रिटर्न बाय ब्रांच डेटर, ब्रांच डेटर गुड्स रिटर्न करेंगे, तो बाय रिटर्न्स करके हमारा डेटर कम हो जाएगा, इसको बोलेंगे बाय सेल्स रिटर्न, इसको क्या बोलेंगे, यहाँ पे आएगा बाय सेल्स रिटर्न, हाउ मच इट इज 3000, बाय सेल्स रिटर्न 3000, सेल्स रिटर्न 3000, तो यहाँ पे लिखा हमने सेल्स रिटर्न 3000, फिर इसके बाद टोटल सेल्स है, टोटल सेल्स में क्रेडिट सेल कितना होगा वो हमें चाहिए, तो इधर टू क्रेडिट सेल, क्रेडिट सेल्स क्या है, टोटल सेल माइनस कैश सेल, बिकॉज टोटल सेल है 223,000 और कैश सेल है 170,000, तो इधर लिखेंगे 223,000 माइनस 170,000, हाउ मच वी आर गेटिंग, वी आर गेटिंग क्रेडिट सेल है 53,000, 223,000 माइनस 170,000, और एक चीज, जब हम कैश में सेल करेंगे तो इधर बताएंगे पैसा आएगा टू कैश सेल्स, कैश बुक में 170,000 कैश सेल हमने लिखा, कैश बुक में पैसा मिला, और क्रेडिट सेल हमने लिखा डेटर में, बिकॉज क्रेडिट सेल मतलब डेटर क्रिएट हुआ, फिर उसके बाद एक्सपेंसेस पेड बाय ब्रांच, एक्सपेंसेस पेड बाय ब्रांच, इधर आएगा पैसा पे करेंगे, एक्सपेंसेस पे करेंगे, तो किसने पे किया, ब्रांच ने, तो ये कितना पे किया 23,000, ये भी हमने बोला पैसा बाहर गया, फिर कलेक्शन फ्रॉम डेटर, कलेक्शन फ्रॉम डेटर मतलब पैसा आएगा टू कैश बैंक, किसने ये पैसा, यहाँ पे आएगा टू डेटर्स, कितना कलेक्शन हुआ डेटर से, जरा देखो 84,000 डेटर से कलेक्शन हुआ, 84,000 डेटर से कलेक्शन हुआ 84,000, तो हम क्या करेंगे, डेटर से पैसा मिलेगा तो हमारा डेटर भी कम हो जाएगा, बाय कैश बैंक, इधर लिखेंगे बाय टू डेटर और डेटर में बाय कैश बैंक 84,000, सो इसके बाद व्हाट वी विल डू, क्लोजिंग स्टॉक है और कैश बैलेंस है, तो यहाँ पे लिखेंगे हम कैश बैलेंस, हमारा कैश का बैलेंस है बाय बैलेंस, बाय बैलेंस कैरीड डाउन, बाय बैलेंस कैरीड डाउन, कितना है कैश बैलेंस 130, कैश बैलेंस 130 है, और यहाँ पे हमें एक और चीज, हमारे ब्रांच अकाउंट में बाय बैलेंस कैरीड डाउन, यहाँ पे स्टॉक है, कैश है, कैश तो है 130 और स्टॉक क्लोजिंग स्टॉक है 104,000, यह है 130, पर यहाँ पे क्या क्या चीज और आना चाहिए, यहाँ पे आना चाहिए डेटर्स
और यहाँ पे आना चाहिए फर्नीचर जो हमने खरीदा है, फर्नीचर 10,000 का खरीदा है. इज देयर एनी डेप्रिसिएशन ऑन फर्नीचर? See, I have missed out this point here. There is a depreciation in furniture. Depreciation on furniture at 10%. So ये सब चीज भी हमें चाहिए. तो furniture पे depreciation, 10,000 का furniture खरीदा minus 10% depreciation कितना होगा? अब हम लोग assume करते हैं कि first day ही खरीदा, क्योंकि नहीं तो depreciation का, क्योंकि हमें पता नहीं है furniture कब खरीदा, तो हम सोचेंगे पूरा year का ही depreciation निकाल लेंगे, first day of the year खरीदा है बोल के. तो ये 1,000 का depreciation minus करेंगे तो ये 9,000 हो जाएगा. और अभी हमें डेटर का बैलेंस चाहिए, तो डेटर को बंद करो, डेटर अकाउंट को बंद करो. हाउ मच यू आर गेटिंग? 1,03,000. और यहाँ पे जो आएगा उसको बोलेंगे बाई बैलेंस कैरीड डाउन. दिस इज हाउ मच? दिस इज 16,000. This is our balancing figure. This is 16,000. Balancing figure. This is 16,000. तो debtor का यहाँ पे लिखेंगे 16,000. अभी क्या है? Opposite side में हमें लिखना है to balance carried down. यहाँ पे कोई liability तो नहीं है, but there is stock reserve. Stock reserve. हम हर बार क्या करते हैं, जरा यहाँ पे ध्यान में दो, हर बार जो अमाउंट है इनटू 30/130 कर रहे हैं ना, तो हर बार वो क्या अमाउंट, तो फिर कौन सा अमाउंट है? 1,04,000 इनटू 30/130. ऐसे डायरेक्टली भी कर सकते हैं, या तो तुम लोग को फिर से वर्किंग नोट में ही करना है तो आई विल डू हियर. हम कैसे प्रॉफिट चार्ज करते हैं? 100 + 30 = 130. तो हम क्या करेंगे, इधर इधर हमें पता है कि हमारा क्लोजिंग स्टॉक जो है वो 1,04,000 है, तो यहाँ पे इस पे क्वेश्चन मार्क लगा लो, क्वेश्चन मार्क, तो क्रॉस मल्टीप्लाई करो और देखो क्या आंसर आ रहा है. क्रॉस मल्टीप्लाई कैसे करेंगे? 1,04,000 into 30 divide by 130, we are getting 24,000. We are getting 24,000. So यहाँ पे हम लिखेंगे 24,000. What is this? This is load on closing stock. Load on closing stock. इसके साथ हमने सब कुछ कैलकुलेट कर लिया. व्हाट एवर वाज गिवन, एवरीथिंग हैज बीन कैलकुलेटेड. नाउ व्हाट वी विल डू, वी विल क्लोज दिस. वन मिनट, हाँ एक चीज अभी तक नहीं हुआ, वो है बाई कैश बैंक. बाई कैश बैंक दैट इज रेमिटेंस. अभी तक हमने रेमिटेंस तो निकाला ही नहीं है, तो उसके लिए क्या करो, हमने अभी तक ब्रांच कैश बैंक अकाउंट को बंद नहीं किया. क्लोज द कैश बैंक अकाउंट. ब्रांच कैश बैंक अकाउंट को क्लोज करो. कितना अमाउंट आ रहा है डेबिट का, देखो कितना अमाउंट आ रहा है. 250 + 15,000 + 1,70,000 + 84,000. हमें आ रहा है कितना? 2,69,250. आर यू गेटिंग दिस? 2,69,250. And यहाँ पे जो बैलेंसिंग फिगर है वो क्या रहेगा? वो रहेगा बाई कैश बैंक. तुम देखोगे ये टैली नहीं होगा, कुछ तो डिफरेंस मिलेगा. वो डिफरेंस है रेमिटेंस, मतलब ब्रांच जितना भी
कलेक्शन करेगा, वो हेड ऑफिस को रेमिट करेगा, ब्रांच को जितना भी पैसा मिलेगा दैट विल बी रेमिटेड टू हेड ऑफिस, दैट इज 231,120। नॉर्मली हम डायरेक्टली करते हैं, यहाँ पे रेमिटेंस में दो चीज लिखते हैं, कैश सेल्स एंड कलेक्शन फ्रॉम डेटर्स, बट क्योंकि ये सब में ब्रांच ने एक्सपेंसेस भी पे किया है, अगर हमें डायरेक्टली दिया रहता रेमिटेंस तो हम लिख सकते थे, बट यहाँ पे रेमिटेंस नहीं है बिकॉज जितना भी कलेक्शन होगा कैश से डेटर से उसमें से ये ब्रांच एक्सपेंसेस भी, तो हम ब्रांच एक्सपेंसेस जो था 23,000 का उसको भी तो पे किया है, तो उसके बाद बचा हुआ पैसा विल बी रेमिटेड टू द हेड ऑफिस। नाउ क्लोज दिस अकाउंट, कितना आ रहा है, हाउ मच यूर गेटिंग, 4,02,750 एंड यहाँ पे बोलेंगे 2,2 प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट, दिस इज अवर बैलेंसिंग फिगर। हाउ मच वी आर गेटिंग बैलेंसिंग फिगर, वी आर गेटिंग बैलेंसिंग फिगर एज 1,56,000, हमारा बैलेंसिंग फिगर है 1,56,000 विद दिस सम इज डन। थैंक यू वेरी मच एवरीवन।